ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸੱਤਵੀਂ ਜੋਤ ਹਨ। ਆਪ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪੋਤਰੇ ਹਨ। ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪੰਜ ਸਪੁੱਤਰ ਸਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਬਾਬਾ ਗੁਰਦਿੱਤਾ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਅਣੀ ਰਾਏ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਅਟਲ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਸੂਰਜਮੱਲ ਅਤੇ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਆਪ ਦੀ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਵੀ ਸੀ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਂ ਬੀਬੀ ਵੀਰੋ ਕਰਕੇ ਸੀ। ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੁਝ ਪਰਿਸਥਿਤੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਚੋਣ ਦੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਗੱਦੀ ਪੋਤਰੇ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪੋਤਰੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਅਦੁੱਤੀ ਘਟਨਾ ਅਗਾਂਹ ਚੱਲ ਕੇ ਘਟੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਹਰ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪਣੇ ਦਾਦੇ ਨੂੰ ਗੱਦੀ ਦਿੱਤੀ। ਦਾਦੇ ਨੇ ਪੋਤਰੇ ਨੂੰ ਗੱਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਪੋਤਰੇ ਨੇ ਦਾਦੇ ਨੂੰ ਗੱਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਮੂਰਤੀ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਮੁਜੱਸਮੇ ਸਨ। ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੜੀ ਸੁੰਦਰ ਗਾਥਾ ਹੈ। ਬਗੀਚੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਟਹਿਲ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਆਪ ਦਾ ਜਾਮਾ ਝੋਲਾ ਹਵਾ ਨਾਲ ਉੱਡਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਉਡਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਫੁੱਲ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਝੋਲੇ ਦੇ ਸਪਰਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਖਿੜਿਆ ਹੋਇਆ ਫੁੱਲ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਗਿਰਿਆ। ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਦਮ ਰੁਕ ਗਏ। ਭਾਵੇਂ ਆਪ ਬਾਲ ਰੂਪ ਦੇ ਸਨ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਗਏ, ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਏ। ਇਤਨੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਟਹਿਲਦੇ ਹੋਏ ਆਏ ਅਤੇ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੇ, ਬੇਟਾ ਕਿਸ ਸੋਚ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਸ ਦਲੀਲ ਵਿੱਚ ਪਏ ਹੋ? ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਗੁਰਦੇਵ ਪਿਤਾ, ਮੇਰੇ ਚੋਲੇ ਦੇ ਸਪਰਸ਼ ਨਾਲ ਇਹ ਫੁੱਲ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਹੁਣੇ ਖਿੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਡਾਲੀ ਨਾਲ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਝੂਮ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਡਿੱਗਿਆ, ਇਹਦਾ ਝੂਮਣਾ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਹਿਰਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੋਮਲ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਅਤਿਅੰਤ ਕੋਮਲ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੱਕਦਮ ਫਰਮਾਨ ਕੀਤਾ, ਬੇਟੇ, ਜੇ ਵੱਡਾ ਚੋਲਾ ਪਹਿਨੀ ਦਾ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੀਦਾ। ਇਸ਼ਾਰਾ ਰਮਜ਼ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕਰ ਗਏ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਔਰ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ 'ਚ ਹੀ ਕਹਿ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਚੋਲਾ ਹੁਣ ਅਗਾਂਹ ਚੱਲ ਕੇ ਵੱਡਾ ਹੀ ਧਾਰਨ ਕਰਨਾ, ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸੰਭਾਲਣੀ ਹੈ। ਸਮਾਂ ਪਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਗੱਦੀ ਦੇ ਆਪ ਵਾਰਸ ਬਣੇ। 2200 ਅਸਵਾਰ ਆਪ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਰੱਖਦੇ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਜੰਗ ਆਪ ਨੇ ਕਿਧਰੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੜੀ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਔਰ ਜਗਤ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਸੀ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕੁਛ ਮਸਲੇ ਐਸੇ ਨੇ ਜੋ ਬੈਰੂਨੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨਾਲ ਹੱਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਮਸਲੇ ਐਸੇ ਨੇ ਜੋ ਅੰਦਰੂਨੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨਾਲ ਹੱਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸਬਰ, ਸਿਦਕ, ਵਿਚਾਰ, ਗਿਆਨ ਦੀ ਮੂਰਤੀ ਗੁਰੂ ਹਰ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਪਾਠ ਕਰੇ ਹਮ ਨਿਤ ਗੁਰਬਾਣੀ, ਅਰਥ ਪਰਮਾਰਥ ਕਿਛੂ ਨਾ ਜਾਣੀ, ਜੋ ਮਾਰਗ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਬਤਾਏ, ਸੋ ਹਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਤ ਕਮਾਏ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਬਾਣੀ ਦਾ ਪਾਠ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਸੂਝ ਨਹੀਂ, ਸਮਝ ਨਹੀਂ, ਅਰਥਾਂ ਦਾ ਬੋਧ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਥਾਂ ਅਰਥ ਦਾ ਕੁਝ ਬੋਧ ਵੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਣੀ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਵਸੀ, ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਟਿਕੀ। ਤੂੰ ਜਦ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਬਾਣੀ ਵਸੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਣੀ ਦੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਿਚਾਰ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਾਠ ਦਾ ਵੀ ਕੁਝ ਲਾਭ ਹੈ? ਇਤਿਹਾਸਕਾਰ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਸੈਰ ਕਰਦੇ ਹੋਇਆ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਇਹ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ। ਆਪ ਦਾ ਪੈਰ ਇੱਕ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਠੀਕਰੀ ਨੂੰ ਵਜਿਆ। ਇਹ ਠੀਕਰੀ ਇੱਕ ਐਸੀ ਡੋਲੀ ਘੜੀ ਦੀ ਸੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਗਿਓ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਾਫੀ ਚਿਰ ਤੱਕ, ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੱਕ। ਟੁੱਟ ਗਈ, ਭੱਜ ਗਈ, ਅਗਲੇ ਨੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਠੀਕਰੀ ਦੇ ਚਿਕਨਾਈ ਸੀ।
महाराज कहन लगे, रही चिकनता ठीकर माही त्यों बानी रहे मन माही। ये ठीक है कि हुण घ्यो नहीं, पर घ्यो दी चिकनाई अजे भी उस ठीकरी दे नाल है। ये ठीक है हिरदे च बाणी ते नहीं टिकी, पर बाणी अपनी चिकनाई दे जाएगी। कम से कम जितनी देर तक मनुख पाठ करेगा, इतना बोध ते जरूर होवेगा कि मैं पाठ कर रहे हैं, उतनी देर के दसना गलत बयानी नहीं करेगी। चलो बाणी नहीं रही, बाणी दी चिकनाई ते रह जाएगी। इस वास्ते अगर अर्थ नहीं भी आउंदे, अंदर नहीं भी टिकी, मन नहीं भी जुड़िया, तां भी बाणी दा पाठ लाभकारी है। गुरु हर राय साहब जी महाराज दा ए संदेश, ए उपदेश। साहिब गुरु हर राय साहब जी महाराज ने अपने उपदेशां राही सिख जगत नूं बार बार ए समझाया कि कदी प्रदर्शनी ना करना, नुमाइश नहीं करनी। जितना गुण जितनी समर्था थोड़े कोल है, उतना ही प्रगट करने की कोशिश करनी। जो तुसी नहीं हो वो ना प्रगट करना, जो तुसी हो उसनु छुपाने की कोशिश भी ना करना। किसे हद तक मनुख की अद्धी शक्ति जो कुछ है उसनु छुपाने विच खर्च हो जाती है, ते अद्धी शक्ति जो कुछ ए नहीं है उनु प्रगट करने विच खर्च हो जाती है। इस तरह सारा जीवन व्यर्थ चला जाता है, अकारत चला जाता है। श्री गुरु हर राय साहब जी महाराज दिया दो संताना सन, दो बच्चे बाबा राम राय ते श्री गुरु हरि कृष्ण। गुरु हर राय साहब जी ने प्रण कीता होया सी कि नै मलेच को दर्शन दे हैं, असी अपना पावन दर्शन मलेच नू नहीं देना, खास करके उस नू जो गुरु घर दा अत्यंत घातक है, घातक है। आखिर वकत दे सताधारियां ने आप जी दे नाल 2200 असवारां नू वेख के अपने लई खतरा समझिया। ए गल वखरी है कि कोमल हिरदे दे मालिक गुरु हर राय साहब जी महाराज उनां नाल कोई वैर नहीं रखदे सन। कहिंदे ने एक दफा शाहजहां दे लड़के दारा नू, जो बाद विच बड़ा खुदा तरस होया, उसनों कुछ पेट दे इस ढंग दे भयानक रोग होए, ते वैदा ने आख्या कि इतनी इतनी मिकदार दी हरड़ ते लौंग होवे, इतने वजन दी, ते उस दी औषधि बना के रोग दूर कीता जा सकता है। उस वक्त ए चीजां केवल गुरु हर राय साहब जी महाराज दे तोशे खाने ची सन, ता आपने फौरन भिजवा दितियां। कोमल हिरदे दे मालिक ने अपने हिरदे विच कोई वैर भाव नहीं रखिया। साहिब गुरु हर राय साहब जी महाराज इसे तरीके नाल गुरबाणी दा उपदेश देंदे होए जगत दा कल्याण करदे रहे। तां गुरु घर दी परंपरा अनुसार गुरगद्दी दी चोण विच आपने भी ओही कुछ कीता जो गुरु रामदास जी महाराज ने कीता सी। वड्डे पुत्रां नूं छड़ के छोटे बच्चे गुरु अर्जन देव जी महाराज नूं आपने गद्दी दित्ती। गुरु हर राय साहब जी महाराज ने भी ऐसा कीता, वड्डे साहिबजादे राम राय नूं छड़ के श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज नूं, जो उस वक्त केवल 5.5 वरियां दे सन, गद्दी ते बिठाया। 5.5 वरे दे बालक श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज ने जब गद्दी संभाली, गुरु नानक दी विरासत दे मालक बने, ता चारों पासे चेमे गोईयां भी होईयां। है 5.5 साल दा बच्चा और गुरु चाणक ते इस तरह दे होर आलमां दे कथन अनुसार मनुख दे अंदर संजीदगी, दूर दृष्टि कोई 35 साल तो बाद शुरू होंदी है। प्रौढ़ता, बालग होना, हर पहलू दी सूझ समझ जेड़ी है, ये 35 साल तो बाद आरंभ होंदी है। चाणक दा ऐसा कहना है, किसे नू राज तिलक देके राज गद्दी ते बिठाना है, समाज सुधारक बनाना है,
या धार्मिक मुखी बनाना है तो उसकी उम्र 35 साल तो थल्ले नहीं होनी चाहिए। इस असूल नू बड़े करड़े ढंग नाल भारतवासी मनदे आए, सियाने लोग मनदे आए वे जिसनू बहुत वड्डी जिम्मेवारी देनी है कम से कम उस दे संजीदगी दूर दृष्टि होनी चाहिए है। ए सब कुछ जीवन भर दियां ठोकरां खा के 35 साल तो बाद आरंभ होती है। लेकिन इस विचार दे नाल जगत दे अध्यात्मी पुरुष बहुत सारे आलम भगत जन सहमत नहीं हैं कि बुजुर्गी दूर दृष्टि अकलमंदी 35 साल तो शुरू होती है। इत्थे सालां दा तकाजा नहीं है। ईरान दे प्रसिद्ध संत शेख सादी साहब दा कहना है बुजुर्गी बा अकल अस्त नके बा साल तवंगरी बा दिल अस्त नके बा माल। बुजुर्गी अकल तो शुरू होंदी है न के सालां तो। सालां नाल अकल नू नापना बहुत औखी गल है। हो सकदा है उम्र सालां करके 10 साल दी होवे पर बौद्धक उम्र 100 साल दी होवे। ऐसा भी हो सकदा है शरीरक उम्र 100 साल दी होवे ते बौद्धक उम्र सिर्फ 5 वर्यां दी होवे 10 साल दी होवे। और असी अक्सर देखते हां कई दफा छोटे मासूम बच्चे बुजुर्गां वाली गल करदे ने, कई दफा बहुत वड्डे वड्डे बुढ़े बिल्कुल बच्चियां वाली गल करदे ने। पहचान किस तरह होगी कि इस बंदे कोल बाल बुद्ध है? बौद्धिक तौर ते ये उन्नत नहीं हो सकया, बचपना बने आया है। शरीर नू वेखांगे ते शरीर दी बनावट तो एकदम अंदाजा लग जांदा है बच्चा है जवान है ये बुढ़ा है। पर ये किस तरह अंदाजा लगे ये बौद्धिक तौर ते बुजुर्ग है जवान है ते बच्चा है? पहचान हो सकती है। बच्चे दियां रुचियां दे खेड प्रधान है, वो खेडना चाहता है ते खेडन लई उनू चाहिए ने खिडौने। जद घर दे कोई भी खिडौना ना होवे ते बच्चा मां नू कह देंदा है और प्यो नू कह देंदा है तू घोड़ा बन मैं तेरी पिठ ते बैठना। तो जो मां नू खिडौना बना सकदा है पिता नू खिडौना बना सकदा है उस बच्चे की दृष्टि च गुरु भी खिडौना है परमात्मा भी खिडौना है। भगत कबीर ने जिक्र किया है माथे तिलक हथ माला बाना लोगन राम खिलौना जाना। जिदी दृष्टि च राम खिडौना है स्पष्ट है कि धार्मिक बुद्धि जिहड़ी उसके कोल है वो बच्चियां वाली है बौद्धिक तौर पर उन्नत नहीं हो सकिया। अजोकी सियाणियां ने मनोविज्ञानियां ने इस गल की पुष्टि कर दिती है कि बौद्धिक उम्र का शरीरक उम्र नाल कोई तल्लुक नहीं। शरीर के विकास के नाल नाल बौद्धिक भी विकास होया है यह लाजमी नहीं है, यह जरूरी नहीं। रिष्ट पुष्ट खिजा खा के चंगे भोजन पदार्थ छक के ते उनू पचा के मनुख का शरीर रिष्ट पुष्ट होंदा है जवान होंदा है बलवान होंदा है। इस तरह धार्मिक ग्रंथां दा पाठ पठन ते विचारण दे नाल मनुख दा अध्यात्मक बोध वधदा है। जैसे कि भगत कबीर जी कहंदे ने तुर्क तरीक जानिए हिंदू वेद पुराण मन समझावन कारने कछु एक पढ़िए ज्ञान। मन नू उन्नत करन लई बौद्धिक तौर ते उन्नत होण लई कुछ ना कुछ ज्ञान पढ़ना चाहिए विचारना चाहिए। ये दरअसल मेहनत वक्त है, शरीरक मेहनत वक्त है, दिमागी मेहनत वक्त है। शरीर नू उन्नत करन दे साधन वक्त ने, बुद्धि नू उन्नत करन दे साधन वक्त ने। तो साहेबे श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज उम्र करके ते भावे 5.5 वर्यां दे ने और 7.5 साल दे होंदे होंदे आप जगत तो रुखसत भी हो गए। केवल 2 साल आप गुरु गद्दी ते विराजमान होए लेकिन संसार दे च एक अमिट छाप छड़ गए
कि उम्र दा तकाजा नहीं, सालां दी गल नहीं, गल बुद्धि दी है, गल अकल दी है, गल अध्यात्मक उन्नति दी है। संसार दे इतिहास नूं पढ़िए तां पता चलदा है कुछ बुजुर्गां ने बिल्कुल बच्चियां वाली गल कीती है और कुछ बच्चियां ने बुजुर्गां वाली गल कीती है। संसार दे इतिहास विच बच्चे भगत होए ने, बच्चे ब्रह्म ज्ञानी होए ने, बच्चे शहीद होए ने, और जो कमी रह गई सी उन्हों गुरु हरकृष्ण जी महाराज ने पूरा कीता, बच्चे गुरु भी हो सकते ने। ध्रुव ते प्रहलाद जिन्हां दी उम्र 5-6 साल दी है, ते 5-6 साल दी उम्र दे च ही ए दोवें ब्रह्म ज्ञानी हो गए। गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज तो पुछिए कि नाम किवें जपना है, तो महाराज दी बाणी कहिंदी है, राम जपो जी ऐसे ऐसे, ध्रुव प्रहलाद जप्यो हरि जैसे। ऐ बंदे, ऐ 80 साल दे बुढ़े, ऐ 60 साल दे बुजुर्ग बंदे, परमात्मा दा नाम इंज जप जिवें 5 साल दे ध्रुव ने जपे, 5 साल दे प्रहलाद ने जपे, 5 ब्रख को अनाथ ध्रुव बारक हर सिमरत अमर अटारे। कुछ ऐसे सिख होए ने उम्र करके ते बच्चे सन, पर अकल करके बुजुर्ग सन। गुरु नानक देव जी महाराज नू मासूम बालक ने, 7-8 वरियां दे बालक ने मिस्से प्रशादे ते लस्सी दा लोटा पेश कीता। आख्या, बाबा जी आप पान करो, छक लो, मैं बड़ी श्रद्धा दे नाल ले आया। गुरु नानक देव जी महाराज ने बच्चे दी श्रद्धा वेखी, बोलन दा लहजा वेख्या, पेश करन दा अंदाज वेख्या, तां आपने एकदम 2 मिस्से प्रशादे ले ले, लस्सी दा लोटा ले लिया, बड़े प्रेम नाल छकिया, ते भांडे वापस करदिया होया सतगुरु कहण लगे, बालक असी त्रिपत हो गए, लै तू अपने भांडे लै जा। ए मासूम बालक हथ जोड़ के कहिंदा है, गुरु बाबा भोजन छकण दे नाल शरीर त्रिपत होंदा है, मन किवें त्रिपत होंदा है, मन किवें रजदा है, दंग रह गए। इस प्रश्न नूं सुन के गुरु नानक देव जी महाराज, भई उम्र ते कुछ भी नहीं, सिर ते हथ रखिया ते उस बच्चे नूं आखिया, बच्चिया उम्र ते तेरी कुछ भी नहीं, पर गल्लां बुढ़िया ली करदा, विचारां बूढ़िया ली पुछदा। इस बालक दा नाम पै गया बाबा बुढ़ा। ये 6 पातशाहियां तक रहा, इसने 5 पातशाहियां नूं अपने हत्थी तिलक दिता। तो इत्थे सालां दी गल नहीं, उम्र दी गल नहीं, इत्थे बुद्धि दी गल है, अकल दी गल है। संसार दे इतिहास विच कुछ बच्चे ऐसे भी होए ने जो पूर्ण शहीद ने। हजरत अली दे 2 मासूम बच्चे हसन ते हुसैन, गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज दे 4 मासूम लाडले, 2 मैदान जंग विच चमकौर साहब शहीद होए, 2 सरहंद दी नीयां विच चिण दित्ते गए। लाहौर विच इक मासूम बच्चा सहजधारी घराने दा, गुरसिख घराने दा हकीकत राय शहीद हो गया। तो इतिहास पढ़न तो पता चलता है बच्चे शहीद होए ने, बच्चे भगत होए ने, बच्चे ब्रह्म ज्ञानी होए ने, बच्चे गुरु के सिख होए ने। ते रहिंदी जो कमी सी उसनों गुरु हरकृष्ण जी महाराज ने पूरा कर दिता, क्योंकि बच्चा अजे तक गुरु नहीं होया सी। साहिब गुरु हरकृष्ण जी महाराज गद्दी ते विराजमान होके इस खला नूं भी आपने पूरा कर दिता, इस कमी नूं भी आपने मुकम्मल कर दिता, संपूर्ण कर दिता। उम्र दी गल नहीं, अकल दी गल है। 80 साल दा बुढ़ा हरनाकश प्रहलाद नूं कहिंदा है, ऐ मेरे बच्चे तैनू ये जपना पएगा,
जलहर नाकश थलहर नाकश जलहर नाकश थलहर नाकश। पर पंज वरियां दा प्रहलाद कहिंदा बापू की बच्चियां वाली गल करदे हो, जल है राम थल है राम जल है राम थल है राम। तो पंज साल दा बच्चा बुजुर्गां वाली गल कर रहा है, 80 साल दा बुढ़ा बिल्कुल बच्चियां वाली गल कर रहा है। कहिंदे ने श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज ने जद गमन कीता दिल्ली दा, आप रस्ते दे पंजोकरा ठहरे कालका दे कोल, तां इत्थों दे एक पांदे ने बहुत वड्डी तरक खड़ी कर दित्ती बई द्वापुर युग दे च होए ने श्री कृष्ण जिन्हां ने गीता उचारण कीती, ते आप दा नाम है श्री गुरु हरि कृष्ण, बहुत लंबा नाम। तुसी गीता दे अर्थ ही करके दस दो ते असी मन लवांगे तुसी अवतारी पुरुष हो। महाराज मौज दे च बैठे सन, सामने गुंगा बैठा सी, गुंगे दे सिर ते छड़ी रखी ते आखिया तू गीता दा पाठ भी करी जा नाले अर्थ भी करी जा। जद उस गुंगे ने अर्थ कीते ते पाठ कीता, ब्राह्मण कदमां ते आके डिगया और आखन लगा महाराज बोलो गई क्षमा करनी, मैं आप जी दी उम्र नू वेख के इस तरह दी तरक खड़ी कर बैठा, मैनू नहीं पता सी कि आप दी बौद्धक उम्र बहुत महान है, बहुत महान है। श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज दा जन्म कीरतपुर साहब दे च होया, आप ज्योति जोत दिल्ली दे समाए, आप जिथे समाए उन्हां दी याद दे च देहुरा बनिया होया जिन्हों गुरुद्वारा बाला साहब करके कहिंदे ने। दिल्ली दे च आके राजा जय सिंह दे बंगले च आपने निवास कीता और पूर्ण तौर ते इत्थे सिख जगत नूं उपदेश ते संदेश देंदे रहे और राजे ते राणियां नूं भी ब्रह्म ज्ञान दी बख्शिश कीती, अकाल पुरख दे नाल जोड़िया। उस स्थान दा नां है अजकल गुरुद्वारा बंगला साहब। साहिब दे रहण दे नाल श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज दे रहण दे नाल बंगला भी साहिब हो गया, बंगला भी पूजनीक हो गया, बंगला भी महान हो गया। इस तरह की बख्शिश श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज करदे हुए ज्योति जोत दिल्ली दे जी समा गए। आप केवल 2 वरे ही रहे गुरगद्दी थे और जल्दी रुखसत होने का मैनू जो कारण दिखाई देता है वह कि आप अगर वडेरी उम्र विच रुखसत होंदे तो गुरियाई का बचपना नहीं रहना सी। दरअसल इत्थे ते जगत नूं इह दसना है, उम्र दी गल नहीं, इत्थे 84 वरियां दे बिरद बाबा गुरु अमरदास जी महाराज गुरु हो सकदे ने और इत्थे 5.5 वरियां दे श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज गुरु हो सकदे ने। उम्र दी गल नहीं, अकल दी गल है। उम्र दा तकाजा बेहूदा है, बुजुर्गी बा अकल अस्त, नके बा साल, तवंगरी बा दिल अस्त, नके बा माल। साहिब श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज नूं कदम कदम दिते बाबा राम राय दी विरोधता दा सामना करना पिया। गुरु हर राय साहब जी महाराज ने बाबा राम राय नूं, जो श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज दे वड्डे भ्राता ने, आग्या कीती सी वी तुसी औरंगजेब दे दरबार दे जान लगे हो पर करामाता नहीं दिखाणियां, कोई करामात तुसी नहीं दिखाणी। सहजे जो परिपूर्ण परमात्मा थोड़े कंठ तो निकाले बचन ओही दसने ओही कहने ने, तुसी गुरु नानक दा संदेश ते उपदेश दिखाना है ना कि करामात दिखाणी है। लेकिन शाही रोब दे थले राम राय आ गए, बाणी दे अर्थ भी उल्ट कर दिते ते 72 यके बादीगरे करामातां भी दिखाईयां। साहिब गुरु हर राय साहब जी महाराज ने कह दिता असी मुंह नहीं लाना,
जब राम राय गया तो सतगुरु ने बूए बंद कर दिते, मुंह नहीं लाना। तो राम राय नू दिस पई गल कि गद्दी दा वारस मेरा छोटा भरा बनेगा, और वह हकीकत हुई। तो विरोधता इसने चारों पासे खड़ी की थी, लेकिन कूर ने खुट्टे नानका ओड़क सच रही। गुरु नानक दी महान बख्शिश ते गुरु नानक दी अठवीं गद्दी दे वारस श्री गुरु हरकृष्ण जी महाराज जगत ते बख्शिशां करदे रहे। अंतिम समय आप जी दी रसना तो केवल यही बोल निकले, बाबा बका ले, बाबा बका ले। भाव नौवें गुरु नानक दी जोत बकाले दे छे, नौवें पातशाह दी जोत बकाले दे छे। दिल्ली ते बकाले दे छे काफी दूरी सी, लिहाजा आपने बचना दे राही शब्दां दे राही गुरुगद्दी दे दी, और सिख जगत नू कह दिता बाबे दी तलाश बाबे दे दर्शन बकाले विच करना। बकाले विच ही गुरु नानक देव जी महाराज की नौवीं जोत दे दर्शन होंगे।